पूरा फुल किया हुआ है पर किसी प्रकार का ऑडियो आपको सुनने को नहीं मिला, तो आप यहाँ पे ऑडियो सुन सकते हैं। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, जैसे अगर आप कोई भी एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं और यूज करने के दौरान अगर आप कोई वीडियो को प्ले करते हैं और उस वीडियो को प्ले करने के दौरान अगर उसका ऑडियो आपको सुनने को नहीं मिल रहा है, फिलहाल अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो दोस्तों ये वॉल्यूम पूरा फुल किया हुआ है पर किसी प्रकार का ऑडियो आपको सुनने को नहीं मिल रहा है। एक बार आप यहाँ पे सुन सकते हैं। तो आपने यहाँ पे देखा कि किसी प्रकार का यहाँ पे ऑडियो नहीं आता है और ये प्रॉब्लम आपको देख मिलता है। या कभी कभी क्या होता है कि जब वॉल्यूम अप डाउन करते हैं तो देन उसके बाद आपको यहाँ पे ऑडियो सुनने को मिलता है। तो अगर आपको ये प्रॉब्लम अपने मोबाइल में देखने को मिल रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कीजिएगा इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। इसके लिए सिंपली क्या करें, आप अपने मोबाइल के सेटिंग वाले ऑप्शन में जाए। सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन में जाना है। देन यहाँ पे आपको साउंड असिस्टेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और अगर आपने एडजस्ट मीडिया साउंड इन मल्टीपल एप्स वाले ऑप्शन को ऑन किया हुआ है, साथ में मल्टीपल ऑडियो सोर्स को ऑन किया हुआ है, तो इसको ऑफ कर देना है। इसमें क्या होता है कि जो एप्लीकेशन होता है सभी एप्लीकेशन का जो साउंड होता है वो अलग अलग आपको सुनने को मिलेगा। अगर किसी का आपने साइलेंट किया हुआ है एप्लीकेशन में तो ऑडियो वहां पे साइलेंट सुनने को मिलेगा। देन उसके बाद बैक होना है और बैक होने के बाद यहाँ पे साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड मिल जाता है। इसमें क्या होता है कि अगर आप अपने मोबाइल को वाइब्रेशन में लगा के रखते हैं या साइलेंट मोड में लगा के रखते हैं तो जो गेम होता है, म्यूजिक होता है, वीडियो होता है या अदर एप्स होता है, जब उसमें प्ले करते हैं तो आपको कोई भी ऑडियो सुनने को नहीं मिलेगा। जब वॉल्यूम को आप इंक्रीज कीजिएगा तभी सुनने को मिलेगा। तो इस ऑप्शन को भी आपको यहाँ पे बंद कर लेना है। अब जैसे ये बंद कर लेते हैं, अब बंद करने के बाद अब मैं आपको यहाँ पे दोबारा दिखाता हूँ कि ये प्रॉब्लम फिक्स हुआ कि नहीं हुआ है। अब जैसे अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ या कोई भी एप्लीकेशन पे क्लिक करके अगर उसको प्ले करने की कोशिश करता हूँ तो आप यहाँ पे ऑडियो सुन सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस प्रकार से आप यहाँ पे सुन सकते हैं और ये ऑडियो आपका यहाँ पे वर्क करना चालू कर देगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताएं।